विलो को मैदान बहुत पसंद था। घास उसकी दुनिया थी। हर तिनका, हर धूप की किरण, हर परछाई उसे पता थी। ये उसका घर था, एक शांत घर। विलो एक खरगोश थी, छोटी और भूरी। उसकी नाक फड़कती रहती थी। हर आवाज पर उसके कान खड़े हो जाते थे। वो मैदान में सुरक्षित महसूस करती थी। ये उसका आशियाना था। दिन रात में बदलते गए, रातें दिन में बदलती गईं। विलो उछलती कूदती और खेलती रहती थी। वो मीठा तिपतिया खाती थी। जिंदगी आसान थी, जिंदगी अच्छी थी। एक दिन हवा में एक अजीब सी खुशबू आई। ये नई थी। इससे विलो के रोंगटे खड़े हो गए। वो लंबी घास में छिप गई। एक लोमड़ी, वो चिकना और लाल था। उसकी आंखें अंबर जैसी थीं। वो मैदान से गुजरा। वो रुका। उसने चारों ओर देखा। ये ऐश था। ऐश ने विलो को छिपते हुए देख लिया। उसने झपट्टा नहीं मारा। उसने अपने दांत नहीं दिखाए। वो बैठ गया। वो देखता रहा। विलो भी उसे देखती रही। उसके मन में उत्सुकता भर गई। वो फिर मिले और फिर मिले, विलो के पेड़ के पास। ये उनकी जगह बन गई। वो बातें करते थे, वो हंसते थे, वो कहानियां सुनाते थे। विलो ने ऐश को मैदान के बारे में बताया, धूप और बारिश के बारे में, दूसरे खरगोशों के बारे में। ऐश बड़ी बड़ी आंखों से सुनता रहा। वो मंत्रमुग्ध हो गया था। ऐश ने जंगल की बातें की, अंधेरे और उजाले की, शिकार और पीछा करने की। विलो रोमांच से सुनती रही। उसके अंदर डर और उत्साह दोनों थे। वो अलग थे, लेकिन उनके अंतर ही उन्हें करीब लाते थे। चौथा भाग, सहज प्रवृत्ति का साया। एक दिन एक खरगोश उछलता हुआ निकला। ऐश तन गया। उसकी मांसपेशियां सिकुड़ गईं। वो पीछा करना चाहता था। वो शिकार करना चाहता था। ये उसके स्वभाव में था। विलो ने उसकी आंखों में वो भाव देखा, भूख, जंगलीपन। उसके अंदर डर दौड़ गया। वो उसका ये रूप जानती थी। वो इसे बदल नहीं सकती थी। ऐश ने खुद को संभाला। उसने विलो की तरफ देखा। उसकी आंखों में शर्म थी। उसने अपनी सहज प्रवृत्ति से लड़ाई की थी उसके लिए, लेकिन वो कब तक लड़ सकता था? उसे जाना पड़ा उसकी रक्षा करने के लिए, खुद से। पांचवां भाग, एक यादगार प्यार। उन्होंने विलो के पेड़ के पास अलविदा कहा। उनकी खास जगह। विलो की आंखों में आंसू आ गए। ऐश ने उसका चेहरा चाटा। एक आखिरी विदाई। वो मुड़ा और चला गया जंगल में। उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा। वो जानता था कि वो नहीं कर सकता। विलो उसे जाते हुए देखती रही। उसका दिल टूट गया। समय बीतता गया। विलो ऐश को कभी नहीं भूली। उसकी याद ने उसके गम को कम कर दिया। ये हवा में एक फुसफुसाहट बन गई, एक खट्टी मीठी याद। उनका प्यार नामुमकिन था, लेकिन वो सच्चा था, और आखिर में बस इतना ही काफी था।